बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाई और दोस्तों। आज हम सेरोलिन सिरप के बारे में बताएंगे। ये सेरोलिन सिरप उन दोस्तों के लिए होता है जिनको सांस का मसला हो, खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, बलगम बाहर निकलने का नाम नहीं लेता, अंदर खराश करता रहता है, ये उन दोस्तों के लिए है। ये शरबत आप दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं, 2 मरतबा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जिन दोस्तों का बलगम नहीं निकलता, बार बार खांसी आती है, गले में खराश होती है, ये शरबत उन दोस्तों के लिए होता है। बलगमी खांसी को रोकने के लिए, बलगम बाहर निकालने के लिए, बलगम खारिज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप 1 मरतबा ज़रूर इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा होगा, या अपने डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक इस्तेमाल करें। ये वीडियो सिर्फ आप तक मालूमात पहुंचाने के लिए है।